आज मैं बनाने जा रहा हूँ स्क्रैप के लिए फ्लोटिंग होम। यहाँ पर मेरे पास है प्लास्टिक का पंपकिन जो कि मुझे इस टैंक में फ्लोट करवाना है। बहुत सोचने के बाद मुझे ये आइडिया आया और ये आइडिया वर्क किया। यहाँ पर हमारा 50% काम हो चुका है। अभी हमें ऐसी चीज चाहिए जिससे ये क्रैब ऊपर आए। यहाँ पर मैंने सीढ़ियां बना लिया है ताकि हमारा क्रैब इजीली ऊपर आ। फाइनली बनकर रेडी हो चुका है हमारा फ्लोटिंग होम। देखते हैं हमारे क्रैब को पसंद आता है या नहीं। तो यहाँ पर धीरे धीरे हमारा क्रैब इस पर चढ़ चुका है और ये क्रैब को पसंद आया है। तो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर